सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल रेस टू स्टडी को और सभी लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल रेस टू स्टडी पर। और गाइस मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ टॉप 10 क्वेश्चंस नंबर सीरीज़ के, जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस नंबर सीरीज़ के बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होते हैं ज़्यादातर एग्जाम्स के अंदर, चाहे वो बैंकिंग क्या ही क्यों ना हो। तो गाइज मैं आपके लिए ये टॉप 10 क्वेश्चन लेकर आया हूँ। टॉप 10 क्वेश्चन का मतलब है कि जिन जिन टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं वो टाइप्स लेकर आया हूँ। ये एक टाइप कई बार एग्जाम्स के अंदर रिपीट हो चुका है, और ये जो 10 टाइप के क्वेश्चंस हैं, तो ये 10 क्वेश्चन कई सारे एग्जाम्स के अंदर कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो आइए गाइस देखते हैं कि आप सबने कितना सीखा है। और मेरे कराने से पहले आप एक क्वेश्चन एक बार खुद करने की कोशिश करना, इससे पता चलेगा कि आप इसको खुद कर पाते हो या नहीं। तो चलिए गाइस देखते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन, यानी कि पहला टाइप क्या है। तो गाइस ये है आज का पहला क्वेश्चन, 2, 5, 7, 12, 19। तो गाइस मैंने ये जो टाइप्स मैंने इसके अंदर इंक्लूड कर रहे हैं, ये नॉर्मल टाइप से बिल्कुल अलग क्वेश्चंस हैं, और ये रेयर क्वेश्चंस हैं और अच्छे क्वेश्चंस हैं जो ज़्यादातर एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। मैंने ऐसा कोई लॉजिक नहीं डाला जिसको आप आसानी से पकड़ सकते हैं, लाइक 1 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, स्क्वायर और क्यूब्स वाले नहीं डाले। मैंने अच्छे अच्छे लॉजिक्स डाले हैं। तो आइए देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन का लॉजिक क्या है। तो गाइज इसका लॉजिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप देख सकते हैं 2 + 5 = 7, 7 + 5 = 12, 12 + 7 = 19। सो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 19 + 12, यानी कि 19 + 12, इसका आंसर क्या हो जाएगा, 31, 31। तो गाइज ये काफ़ी रेयर लॉजिक है और ये कई सारे एग्जाम्स के अंदर पूछा जा चुका है पहले ही, और खासकर रेलवेज के अंदर। तो गाइज अगर आप रेलवे के अभी जो फॉर्म्स निकले थे पिछले साल, यानी कि एनटीपीसी और ग्रुप डी के, अगर आपने फॉर्म भरे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाले हैं। अब देखते हैं हमारा दूसरा क्वेश्चन कौन सा है। तो गाइज ये है हमारा दूसरा क्वेश्चन। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 5, 41, 149, 329। तो गाइज आपको अंदाज़ा तो लग रहा होगा कि ये कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई करके होंगे। या सबसे पहले हम देख लेते हैं इनका डिफरेंस कितना है। तो इनका डिफरेंस देखते हैं। इसका कितना है, 36, यानी कि 41 में से अगर हम 5 पर निकालेंगे डिफरेंस कितना आ रहा है, 36 आ रहा है। गाइज सारे क्वेश्चन पहले आप एक बार खुद करने की कोशिश करना। दूसरे का देखते हैं, इससे आपको पता चलेगा कि आपको कितना आता है। इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, इसका डिफरेंस आ रहा है 108, 108। अब तीसरे चेक करते हैं, 329 में से अगर हम निकालेंगे 149 को तो डिफरेंस कितना आएगा, डिफरेंस आएगा 180। तो गाइस आप एक चीज़ दे सकते हैं, ये है 36, ये कितना है, ये है 36 × 3, और ये कितना है 36 × 5। तो अगर इस हिसाब से देखें हम, तो अगला क्या हो जाएगा, जो अगले का डिफरेंस है वो कितना होगा, वो होगा 36 × ये 1 था, ये 3 था, ये 5, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 7। और अगर हम 36 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आता कितना है 252। 252 में अगर हम 329 को ऐड कर देंगे तो जो हमारा आंसर है वो आ जाएगा, कितना आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा 8 और 5, कितना आएगा 581। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 581। लेकिन गैस इसको करने का एक और तरीका भी हो सकता है। लाइक हम देख सकते हैं यहाँ पे कितना है 5 है। अगर हम यहाँ पे 41 को करें 4 + 1 तो क्या आ जाएगा 5 आएगा। अगर हम ऐसे करें 149 को तो क्या होगा, 1 + 4 + 9 = क्या होगा 9, 10 और 14। अगर हम 14 को भी जोड़ेंगे 1 + 4 = क्या आएगा 5 आएगा। इसको भी एक बार चेक करते हैं, यानी कि 3 + 2 + 9। तो अगर हम ऐसे चेक करेंगे तो 9 और 2 11, 11 और 3 14, और 14 को फिर ऐड करेंगे तो क्या आएगा 5 आएगा। तो आप देख सकते हैं सभी का सम कितना आ रहा है, 5 के इक्वल आ रहा है। तो इसका एक बार चेक कर लेते हैं, 8 और 9 9, और ये 5 14 14, तो इसका भी क्या आ जाएगा 5 आएगा। तो गाइस इस तरीके से भी आप आंसर तक पहुंच सकते हैं। तो चलिए अब हमारा आज का तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, यानी कि थर्ड टाइप। तो ये है हमारा आज का थर्ड टाइप। अब जब भी आप ऐसा देखें कि 1 और ये 6 7 7, तो आपको पक्का इससे यकीन हो जाएगा कि इसमें हमेशा मल्टीप्लाई होगा, इसके अंदर हमेशा मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ पर अचानक से इतनी बड़ी डिजिट आ रही है। आप देख सकते हैं 1 2 5 और 6 7 7, तो यहाँ पर जरूर कोई मल्टीप्लाई या स्क्वायर का ही कोई केस चल रहा है। तो इसके अंदर क्या लॉजिक चल रहा है, हम देखते हैं 1 को, 1 से 2 तक कैसे पहुंचेंगे। तो 1 × 1, और इसमें ऐड कर देंगे 1, तो क्या आ जाएगा 2। अब आगे देख लेते हैं एक बार, ये 2 है,
हमें पता है 2 का स्क्वायर क्या होता है 4 होता है, तो अगर हम 2 इंटू 2 करें उसमें अगर +1 कर दें तो क्या आ जाएगा, हम 5 आएगा। और ऐसे अगर हम 5 के साथ करेंगे 5 इंटू 5 +1 करेंगे तो क्या आएगा 26 आएगा। अब हम इसको वेरीफाई करते हैं कि 26 आंसर है कि नहीं। अगर हम 26 इंटू 26 करें और +1 करें तो क्या आएगा 676 + 1 = 677। तो हाँ गाइज ये बिल्कुल करेक्ट था और आंसर क्या हो जाएगा 26। तो आप देख सकते हैं गाइज ये काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं और जो एग्जाम्स के अंदर आते हैं तो स्टूडेंट्स के सर घूम जाते हैं ऐसे क्वेश्चन को देखकर। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टाइप कौन सा है। तो ये गाइज NTPC 2015 के अंदर पूछा जा चुका है। वो वाले क्वेश्चन भी गाइज जो हम पीछे कर चुके हैं, जो हम आगे करेंगे वो भी किसी न किसी एग्जाम्स के अंदर आ चुके हैं, लेकिन मुझे एग्जाम्स पता नहीं है इसलिए मैंने उन पर लिखे नहीं है। और इसका तो मुझे पता है कि NTPC 2015 के अंदर ही आ चुका है। तो इसका लॉजिक क्या है गाइज, इसका लॉजिक काफ़ी अच्छा लॉजिक है। तो अब हमें कभी भी अगर आपके स्टार्टिंग में 0 आए तो आपको याद रखना है कि 0 बनाया गया है जानबूझकर, ताकि आगे की सीरीज को उसी मेथड से सॉल्व किया जा सके। तो अब देखते हैं 0 कैसे बनेगा। अगर हम 1 क्यूब में से 1 का स्क्वायर निकाल दें तो आ जाएगा 0, क्योंकि 1 का क्यूब भी 1 होता है और 1 का स्क्वायर भी 1 होता है। और इसी तरीके से अगर हम 2 की क्यूब में से 2 का स्क्वायर निकालें तो क्या होगा 8 - 4 = 4। तो अभी तक तो लॉजिक हमारा सही है। अगर हम 3 की क्यूब में से 3 का स्क्वायर निकाल दें यानी कि 27 - 9 करें तो क्या आएगा 18 आएगा। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा लॉजिक एकदम ठीक है। अगर हम 4 के स्क्वायर में से क्यूब में से 4 का स्क्वायर अगर हम निकालेंगे तो 64 में से अगर हम 16 को निकालेंगे तो कितना आएगा 48 आएगा। इसी तरीके से अगर हम 5 की क्यूब में से 5 का स्क्वायर निकालेंगे तो क्या आएगा 100, क्योंकि 125 - 25 क्या होता है 100 होता है। और इसको वेरीफाई करेंगे हम 6 वाले से, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। 6 का क्यूब - 6 का स्क्वायर तो क्या आएगा 216 - 36 = 180। तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा 100। तो चलिए गाइस अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गाइस अगर आसान नंबर सीरीज होगी ना तो उसको कोई भी कर लेगा, मज़ा तो तब आता है अगर आप थोड़ी मुश्किल को करके दिखाएं, तभी आप स्पेशल बनेंगे उन सब के अंदर। अब इसको देख लेते हैं एक बार, इसमें क्या लॉजिक लग सकता है। तो गाइस सोचिए इसके अंदर क्या लॉजिक हो सकता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या लॉजिक है। इसके अंदर लॉजिक है अगर हम 10 को मल्टीप्लाई करें 1 से तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है डिफरेंस कितना चल रहा है इसमें 8, यानी कि 10 में कितना 8, और 8 आपको पता है किसका क्यूब होता है 2 का क्यूब होता है। तो इसको हम एक बार और वेरीफाई करते हैं, यानी कि 10 को अगर हम 1 से मल्टीप्लाई करें और प्लस में 2 का क्यूब कर दें तो क्या बन जाएगा 18 बन जाएगा। इसी तरीके से अगर हम 18 को करते हैं, अगर हम 18 को मल्टीप्लाई करें 2 से, 18 को मल्टीप्लाई करें 2 से और उसमें ऐड कर दें 3 का क्यूब तो क्या आ जाएगा 63 आ जाएगा। क्यों, क्योंकि 18 2 = 36, उसमें प्लस करेंगे 27 तो क्या आएगा 63 आएगा। तो हमें पता चल गया ना लॉजिक क्या चल रहा है। अब हम सबको सॉल्व करने की हमको ज़रूरत नहीं है। अगर हम इसको 1 से करेंगे, इसको 2 से, इसको 3 से, इसको 4 से, इसको 5 से, तो इस बार हम क्या करेंगे 6 से करेंगे। हम किससे करेंगे इस बार 6 से करेंगे, यानी कि 5901 को मल्टीप्लाई करेंगे हम किससे 6 से करेंगे और प्लस करेंगे। तो यहाँ पर 2 का क्यूब था, यहाँ पे 3 का, यहाँ पे 4 का, यहाँ पे 5 का, यहाँ पे 6 का, तो यहाँ पे किसका होगा 7 का होगा। तो 7 का क्यूब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। अब भाई इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। अब इसको अगर हम यूनिट डिजिट सॉल्व करेंगे, यूनिट डिजिट से, तो काफ़ी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। 6 1 = 6, इसका तो 6 ही होगा, प्लस 7 का क्यूब कितना होता है 3 4 3, यानी इसका 3। जब हम ऐड करेंगे तो 6 और 3 हमेशा 9 बनाएंगे, और 9 किसके एंड में आ रहा है सिर्फ एक के एंड में आ रहा है 35 7 4 9। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अब गाइस इस क्वेश्चन को देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या लॉजिक लग सकता है। तो अगर हम इसकी बात कर लें तो इसके अंदर क्या लॉजिक है, अब हम देख सकते हैं इसके अंदर क्या लॉजिक होता है। ये सिर्फ एक ज़्यादा है, सिर्फ एक ज़्यादा है, तो इसके अंदर एक का स्क्वायर ऐड करके देखते हैं, यानी कि 5 × 1 + 1 का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या बनेगा 6 बन जाएगा। दूसरा लगा के देखते हैं, अगर हम 6 करें 6 × 2 + 2 का स्क्वायर करें तो देखते हैं 16 बनता है कि नहीं बनता। 6 दूनी 12 + 4। तो ठीक है गाइस लॉजिक अभी तो ठीक चल रहा है। तो इसी तरीके से अगर हम आगे करें 16 × 3, एक लास्ट बराबर वेरीफाई करते हैं और इसके अंदर प्लस करें 3 का स्क्वायर तो क्या आ जाएगा 57। तो हाँ गाइस सीरीज यही चल रही है। तो 57 को हम किससे करेंगे 4 से करेंगे और इसको किससे करेंगे 5 से करेंगे। तो इसको डायरेक्ट निकालते हैं, 244 इंटू में 5 करेंगे और प्लस करेंगे किसका स्क्वायर 5 का स्क्वायर। अगर हम ऐसे करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आएगा
अब हम गाइस इस पर यूनिट डिजिट का मेथड नहीं लगाएंगे क्योंकि दोनों के एंड में 5 आ रहा है। अब हम इसको सॉल्व ही करेंगे, और अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो 5 का स्क्वायर कितना होता है 25 होता है, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे 5 4 जा 20, और ये आ जाएगा 2 और ये आएगा 1 2, तो कितना आएगा 1220। इसको इससे जोड़ ऐड कर देंगे तो क्या आंसर हो जाएगा 1245। तो इसी तरीके से करेंगे। अब आगे देखते हैं हमारा 7वां क्वेश्चन क्या है, यानी कि 7वां टाइप। अब गाइस इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम्स के अंदर आजकल बहुत पूछे जाने लग गए हैं, और इसका लॉजिक भी बहुत अलग सा ही लॉजिक है। और मैं आपको बता देता हूँ इसका लॉजिक क्या है। इसका लॉजिक ये है कि जस्ट आप देखेंगे तो धीरे धीरे कैसे कैसे कम हो रहा है, ऑलमोस्ट ये आधा हो रहा है। आप देख सकते हैं 200 100 100 का आधा 50, देख सकते हैं आप ऑलमोस्ट कितना हो रहा है, आधा हो रहा है। तो डिवाइड करते हैं इसको 2 से। अगर हम 848 को डिवाइड करेंगे 2 से, क्या आएगा 2 4 जा 8, 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, और यहाँ पे कितना है 422। इसमें से हम -2 कर देंगे तो पहुँच जाएंगे 422 तक। सेम काम इसके साथ करते हैं। तो 422 को अगर हम 2 से डिवाइड करें माइनस का 2 कर दें तो क्या आएगा 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, -2 करेंगे तो क्या आएगा 209। तो गाइस यहाँ पे 209 आ रहा है। यहाँ पर क्या आ रहा है 209। तो एक काम करते हैं, इसको 3 कर देते हैं। अगर हम इसको 3 करेंगे, हो सकता है ये एक पैटर्न चल रहा हो कि पहले इसको 2 से फिर 3 से, और अगली बार 4 से करते हैं। एक बार वेरीफाई करते हैं 208 को लेकर। तो अगर हम 208 को डिवाइड करेंगे 2 से, क्या आ रहा है, ये आ रहा है 104, और इसमें से अगर हम 4 करेंगे तो 100। तो ठीक है गाइज, ये लॉजिक चल रहा है। अब हम सीधा इसको कर लेंगे, यानी कि पहले हमने 2 निकाला, फिर 3, फिर 4, फिर 5, और अब क्या हमें क्या निकालना है 6 को माइनस करना है। तो सीधा करते हैं 45 डिवाइड बाई 2 माइनस का 6, यानी कि 22.5 में से 6 निकालेंगे तो आंसर क्या आएगा 18.5। तो 18.5 इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो गाइस ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, और ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम्स के अंदर आते हैं तो बहुत कम ही स्टूडेंट हैं जो इनको सही कर पाते हैं। तो अब आगे देखते हैं। अब इसको देखते हैं गाइस, जब भी ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में आ जाए ना सीरीज, तो सीरीज को हमेशा इस तरफ से स्टार्ट करना चाहिए, यहाँ से। अब 2 से 10 यानी कि मल्टीप्लाई बाय 5, ठीक है। 10 से 40 मल्टीप्लाई बाय 4, 40 से 120 मल्टीप्लाई बाय 3, तो क्या होगा अगली बार 2 होगा, और अगली बार क्या होगा 1 होगा। तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा 240 आ जाएगा। तो 240 हो जाएगा इसका आंसर। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं और टाइप 9 देखते हैं। तो टाइप 9 क्या है 4 10 27 112 555। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या करेंगे देखते हैं गाइस। हमको 4 से 10 बनाना है, क्या कर सकते हैं मल्टीप्लाई बाय 2 प्लस 2 करते हैं, क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा। आगे चेक करते हैं, 10 को 27 बनाना है, तो 10 मल्टीप्लाई 3 और -3 करते हैं तो 27 बन जाएगा। तो अब देख सकते हैं एक बार +2 एक बार -3, तो अगली बार +4 होना चाहिए। देख लेते हैं एक बार करके। अगर हम 27 को इंटू 4 करेंगे और +4 करेंगे तो क्या ये आ रहा है 112? हाँ आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। कर लेते हैं एक बार। 4 7 जा 28 और 4 2 जा 8 और 10, और इसको अगर हम 4 ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, यही आ जाएगा। तो ठीक है गाइस, अब डायरेक्ट इसको कर लेते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया था, हमने मल्टीप्लाई बाय 2 किया था, 3 करेंगे, फिर 4 करेंगे, 5 करेंगे, तो अगली बार क्या करेंगे 6 करेंगे, यानी कि 5 को मल्टीप्लाई करेंगे हम किससे 6 से, और उसके अंदर क्या ऐड करेंगे, नेगेटिव माइनस करेंगे। देख लेते हैं पहले। सबसे पहले +2 किया था, फिर क्या किया -3 किया, फिर +4 किया, फिर क्या करते हैं -5 करते हैं। अब क्या करेंगे +6 करेंगे, तो +6 कर देंगे। अब इसको अगर हम करेंगे तो क्या आ जाएगा, कर लेते हैं एक बार। इसमें आ जाएगा ये 3 3 3 0 0 और +6 कर देंगे तो ये आ जाएगा 3 3 3 6। तो आंसर क्या हो जाएगा 3 3 3 6। तो आज का हमारा आखिरी टाइप देख लेते हैं गाइस। तो ये है हमारा आज का आखिरी टाइप, यानी कि 16 7 5 6 15। तो गाइस ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये हमेशा हमको स्किप कर देने चाहिए ऐसे क्वेश्चंस को देखने के बाद। और अगर आपके पास टाइम है तब भी आप इनको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन काफ़ी टफ हो जाते हैं। इसमें 3-4 लॉजिक हमें लगा के देखना पड़ता है कि कौन सा लगेगा। आप देख सकते हैं ये पहले तो डिक्रीज़ हो रही है, फिर यहाँ से इंक्रीज़ हो रही है। तो ये जो सीरीज़ हैं ये टाइम ले जाती है स्टूडेंट्स के। अब तो इसका लॉजिक मैंने पहले ही सॉल्व करके रखा हुआ है, मैं आपको सीधा बताता हूँ कि इसके पीछे क्या लॉजिक है। तो अगर हम 16 को मल्टीप्लाई बाय 1 करें और माइनस को 9 कर दें तो क्या आएगा 7 आएगा। ऐसे ही अगर हम 7 को मल्टीप्लाई बाय 2 कर दें और माइनस को 9 कर दें तो क्या आ जाएगा 5 आ जाएगा। ऐसे ही अगर हम 5 को मल्टीप्लाई बाय 3 करें, माइनस का 9 करें तो क्या आएगा 6 आएगा। और ऐसे ही अगर हम 6 को मल्टीप्लाई बाय
4 करें, माइनस का 9 करें तो क्या आ जाएगा 15। और ऐसे ही अगर हम 15 को मल्टीप्लाई बाय 4 कर दें और माइनस को 9 कर दें तो क्या आ जाएगा 60, सॉरी यहाँ पे क्या होगा 5 होगा, क्या होगा 5 होगा, तभी तो 75 होगा ना, माइनस में करेंगे क्या आएगा 66 आएगा। तो ये था लॉजिक, इसका आंसर क्या हो जाएगा 66। तो ये थे गाइस हमारे आज के टॉप 10 क्वेश्चंस। आई होप आपको बहुत मजा आया होगा और आपने अपने आप भी करने की कोशिश की होगी। तो चलिए मिलेंगे अब हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक हंसते रहिए, सीखते रहिए और देखते रहिए हमारे चैनल रेस टू स्टडी। बाय बाय गाइज।